नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे अगले वीडियो में जिसमें हम बात करेंगे एच वर्सेस एस के मैच के बारे में। जिसमें हम आपको बताएंगे कि प्ले 11 कौन है, कौन से प्लेयर खेलेंगे और कौन से आप लें ताकि आपकी टीम जीत सके। तो दोस्तों, सबसे पहले एक बात बताना चाहूँगा कि आप ये चैनल सब्सक्राइब कर लें। इसमें हम आपको हमेशा डेली ड्रीम 11 के बारे में अपडेट मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैंने लिया है स्टीवन डेविस को, जो कि विकेट कीपर में। आप ले सकते हैं लुइस मैगनस में क्यों। लेकिन एक बात बताना चाहूँगा कि 1 डाउन आते हैं स्टीवन और लुइस, जो कि आते हैं चौथे 5वें स्थान पे। तो आपके लिए बढ़िया ऑप्शन में स्टीवन डेविस रहेगा। अगर आप चाहते हैं तो ग्रैंड लीग में ले सकते हैं लुइस को। तो बैटिंग साइड में मूव करते हैं दोस्तों। मैंने लिया है रीली राउसाउ को, जेम्स हेलरथ को, जेम्स वेनिस को एंड जैम माईबर्ग। तो मैंने 4 बैट्समैन खिलाए। अगर आपके ऑप्शन में हो तो हासिम आमला को न ले, हासिम आमला नहीं खेलेंगे। मार्कस स्टर्जन नहीं खेलेंगे। मॉट रैंसो, ये आपके लिए बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। और आपके लिए जॉन वेथरिक, ये बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। टॉम बेल, जो कि ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं, क्योंकि इन्हें केवल 64% लोगों ने लिया, 0.64% ने। तो ठीक ठाक ऑप्शन, ग्रैंड लीग में आप इन्हें पिकअप कर लीजिए। जिमी एडम्स आपके लिए बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। टॉम एल्व्स आपके लिए बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। और टॉम बंटन, ये इसके अलावा कोई बैटर बढ़िया नहीं ऑप्शन हो सकता है। तो आप इन्हीं में से पिकअप करें। तो चलिए दोस्तों, मूव करते हैं अगले ऑलराउंडर की तरफ से। तो ऑलराउंडर मैंने पीटर बर्ग को लिया है, ग्रेथ वीगरो को लिया है एंड ब्रैड टेलर को। तो मेरे हिसाब से अगर आप चाहेंगे तो रोलेफ वैंडर मैरी को जरूर लें, क्योंकि ये एक बढ़िया बॉलर हैं और बढ़िया बॉलर और 5वें 6वें स्थान बैटिंग के थे। लेकिन मैंने इन बैटरों को लिया है, ग्रेथ बैग एंड ब्रायन टेलर को, क्योंकि पिछले मैचों में इन्होंने 50-50 रन दोनों ने मारे थे। तो इसलिए मैंने दोस्तों इन्हें लिया है। अगर आप चाहें तो इन्हें भी ले सकते हैं और लुइस गर्ब्राय को तो ले सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मूव करते हैं बॉलिंग साइड में। तो बॉलिंग साइड में मैंने लिया है रिसेस टोपले को, पाउल वैन मिकरन को और मैनसन क्रेन को। तो आप बता दें आपके लिए बढ़िया ऑप्शन कौन रह सकता है। मैक्स वेलर आपके लिए एक बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। और तो बता दूं, टीम ग्रैंडवॉल और क्रेज ओवरटॉन, ये दोनों मैच नहीं खेलेंगे, तो इन दोनों को ना लें। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं इन्हें कितने लोगों ने लिया है 65%, लेकिन शायद ये मैच न खेलें, तो दोस्तों इन्हें ना लें। तो आज चलती बढ़ते हैं मैक्स वेलर की तरफ। मैक्स वेलर को ले लें। जेमी ओवरटॉन, ये बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। क्रिस वुड आपके लिए बढ़िया ऑप्शन है। और एक और बढ़िया ऑप्शन जो कि हो गया ब्रांड वेल, ये आपके लिए बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। लेकिन इसके अलावा कोई भी बॉलर आपके लिए सही नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं, मूव करते हैं कप्तान और वाइस कप्तान के हिसाब से। तो रिली राहुल, उसको मैंने वाइस कप्तान बनाया, जो कि पीछे बढ़िया मैच खेलते हैं। और जेम्स हेलरथ को काफ़ी बढ़िया, ये भी बल्लेबाजी करते हैं, ओपनर आते हैं। तो मैंने इन्हें कप्तान बनाया है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप चाहते हैं तो क्या नाम है, ब्रायन टेलर एंड पीटर टर्री को, क्योंकि वाइस कप्तान या कप्तान भी बना सकते हैं, क्योंकि ये इन्होंने विकेट लेते हैं और 50-50 मार देंगे तो 150 पॉइंट तक पहुंच जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब एक बात आप बताना चाहेंगे कि अगर ये आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, बाय।